अच्छा जी, ये सब बराबर है तो ठीक है। चलें जी, आप जो है ना राइट साइड की तरफ आ जाए। राइट, दिस वन। दिस वन। ओके। ये नहीं नहीं नहीं, थोड़ा सा ऊपर। आइए। डॉक्टर जुनैद कायरोप्रैक्टिक की थेरेपी का सेशन लेते हुए। भाई ये तो मेरे काम की चीज़ है जो आपके पास है। ओह, भाई ये तो मेरी पूरी बैग रिलैक्स कर देगा। ये मसल स्पैज़म के लिए ज़्यादातर यूज़ किया हाँ जाता ना, है। मैं समझ गया हूँ। तुम्हें मसल स्पैज़म ही है, इसकी वजह से इसकी जो वाइब्रेशंस क्रिएट होती है उस को काफ़ी हद तक ये कम कर देता है पेन को, आपका जो पेन होता है। यही एरिया बता रहे थे आप। ओ यार, बहुत काम की चीज़ है। अब ये और काम की लगेगी। ओके। डॉक्टर जुनैद कायरोप्रैक्टिक इसको का आप जो है सेशन बेंड कर दें, करते इसको हुए। स्ट्रेट करें, स्ट्रेट पैल्विक एरिया थोड़ा सा आगे ले शोल्डर के साथ। क्या आगे ले जाना, पैल्विक एरिया थोड़ा आगे ले, बस ये थोड़ा सा डन हो गया। इसको स्ट्रेट करेंगे, ठीक है ना। अब जो है आपने रखना है बिल्कुल रिलैक्स, रिलैक्स रहना है। ब्रीद इन, आउट, आ जाओ। हो गया। आगे आएंगे इस तरफ, आ जाए। एक्चुअली इतना रोटेट करना पड़ता है, उसका रीज़न ये है टेबल अगर हमारे पास होती अवेलेबल और ओके। इधर आ हाँ, हमसे डरे नहीं, कुछ गलत नहीं होने जा रहा आपके जाए साथ। थोड़ा सा बस आप स्ट्रेट महफूज करेंगे। हाथों में महफूज फील कीजिए। जी बिल्कुल। ब्रीद इन, रिलीज। यस। अब आप जो है बेली पे लेट जाए, ठीक हो गया। हाथ पीछे कर लीजिए। इसको एक तरफ चलें। ब्रीद आउट, इन, आउट, इन, आउट। आ जाए। अब उल्टा लेट जाए, सीधा। सीधा वो है कवर के बल। ओके, ये गर्दन आप मुझे दे दें, आगे आएंगे आप, रिलैक्स छोड़ दें। हाँ थोड़ी सी हार्ड हो रही है, स्टिफ हो रही है। चलो जी, आप आ जाए, यहाँ बैठेंगे। थोड़ा सा पीछे हो जाए, थोड़ा सा पीछे हो जाए। अच्छा, तो आपको ब्रेस करेंगे, ठीक है। बॉस। ठीक है, अब आप एक काम करें, आप उल्टा बैठ जाए, पीठ एक तरफ करें, टांगे उस तरफ, हाथ रख लिया,
सीधा लेते हैं सर सीधा लेते हैं, कमर के बल लेते हैं। ओ यार पैर कमर के बल। थोड़ा नीचे आएंगे और वाह, आ जाए सर, थोड़ा वॉक कर लें। थोड़ा डिजी डिजी फील होगा। तो हमजा अब आप कैसा महसूस कर रहे हैं? कैमरे में देखकर बताइए। यार मैं सच बोल रहा हूँ कि मुझे बहुत रिलैक्स फील हो रहा है अपनी बॉडी को लेके, क्योंकि मेरा बैक का पेन और प्लस मेरा ये शोल्डर का ये वाला बैक का ये भाई ये वाला एरिया कौन सा होता है? एक्रोनम। ये वाला पेन मेरे था अभी रिसेंटली और अभी नहीं, ये और बैक का लोअर का ये वाला राइट वाली साइड का ये वाला जो एरिया है ये दिस। अभी आप और बेहतर फील करेंगे। मैं कुछ अर्से के बाद थोड़ा वॉक करेंगे, थोड़ा सा नेक्स्ट डे मोस्ट प्रॉब्ली जो बहुत सारे जो होते हैं मतलब नेक्स्ट सेशन में वो नहीं, मैं नेक्स्ट सेशन जो है वो ज्वाइन करना चाहूँगा बिल्कुल जुनेद आलम का, और मैं ये दिल से चाहूँगा कि मैं अगर नेक्स्ट सेशन लेता हूँ तो मैं इन्हीं से लूँ ऑब्वियसली, क्योंकि ये बंदे के पास एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो मैं बिल्कुल औरों को भी प्रेफर करूँगा कि अगर उनको नीड है तो वो बिल्कुल जुनेद को जो है वो ज्वाइन करें और वो खुद ही अपने आप में बेटर फील करेंगे इंशाल्लाह। थैंक यू। थैंक